नमस्कार, मैं डॉक्टर दिनकर शुक्ला, प्रेसिडेंट IMA आयुष कृष्णा नगर जोन। दोस्तों, आज हम बात करेंगे सूखी खांसी की। बहुत से लोग आज इस महामारी के टाइम में बुखार, सूखी खांसी से परेशान हैं। तो हम ऐसा क्या कर सकते हैं जो घरेलू उपाय भी हो और इफेक्टिव भी हो, जिससे हम इस सूखी खांसी को कंट्रोल कर पाएं। तो बहुत सिंपल सी दो चीजें हैं दोस्तों। पहला तो एक हल्दी, गांठ वाली हल्दी ले लीजिए, पीली हल्दी, और उसे पीस लीजिए। वो पिसी हुई गांठ वाली हल्दी को थोड़ा सा, बहुत हल्का सा घी डाल के, जैसे पंजीरी को हम रोस्ट करते हैं, भूनते हैं, ऐसे उसे भून लीजिए हल्का सा, और उसे निकाल के रख लीजिए। अब उस भुनी हुई हल्दी का 1/4 चम्मच यानी 1 ग्राम से 2 ग्राम की मात्रा में 2 टाइम आप दूध के साथ या पानी के साथ थोड़ा सा लेना चालू करिए। उसको लेने के बाद आपको लगेगा कि बॉडी में ये जो एलर्जिक सिम्टम्स हो रहे हैं, ये धीरे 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 कम होने चालू हो रहे हैं। बॉडी में जो इन्फ्लेमेटरी प्रोसेस होते हैं, जो सूजन कहीं आनी चालू होती है, हल्दी उसको कम करना चालू कर देती है। इसके अलावा हल्दी बहुत अच्छा एंटीबैक्टीरियल होती है। तो ये हल्दी वाला प्रयोग दोस्तों मैं अपने इस समय हर एक पेशेंट को बता रहा हूँ। बहुत ही इफेक्टिव, बहुत ही अच्छा रिजल्ट इसका हमें मिल रहा है। दूसरा दोस्तों, सौंठ, काली मिर्च और छोटी पिपली। फिर सुन लीजिए, सौंठ, काली मिर्च और छोटी पिपली, इनको बराबर बराबर मात्रा में पिसी हुई अमाउंट में, पिसी हुई बराबर बराबर मात्रा में लेके मिला लीजिए। और थोड़ा सा गुड़ आप ले लीजिए। उस गुड़ को मैश करके या उसको हल्का गर्म करके थोड़ा पिघला के उसमें ये तीनों चीजें आप मिला दीजिए। और मिलाने के बाद छोटे मटर, जो मटर आती है, उसकी जैसी गोलियां बना दीजिए। तो इसको हम व्योशादिवटी कहते हैं। दोस्तों, ये जो गोलियां आपने बनाई हैं, ये बहुत ही इफेक्टिव है। सूखी खांसी हो, गीली खांसी हो, एलर्जिक खांसी हो, उसके लिए। तो आप इन गोलियों को एक एक गोली या दो गोली दिन में 2 से 3 बार या 4 बार, जैसे आपको जरूरत लगे, आप उनको चूस सकते हैं। तो दोस्तों, ये दोनों चीजें, हल्दी का प्रयोग और इस सौंठ, मिर्च, पिपली और गुड़ मिला के इसका प्रयोग आप जरूर कीजिए। आपको अपनी बीमारी से निजात दिलाने में पूरी आपकी सहायता करेगा। धन्यवाद दोस्तों। स्वस्थ रहें, सजग रहें।